وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال تعالى: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. صدق الله العظيم. عزيزان المحترم بزرگان دین، گزشتہ روزے کی فضیلت، اس کی اہمیت، اس کی حکمت اور مصلحت، اور رمضان المبارک میں روزے کے ساتھ ہمارا کیسا تعلق ہونا چاہیے، اس کو بیان کیا گیا تھا. اس وقت میں آپ حضرات کے سامنے دنیا کی سب سے بہترین کتاب کتاب اللہ اور دنیا کے سب سے بہترین انسان رسول اللہ، ان دونوں کے متعلق کچھ عرض کرنے کی کوشش کرنا ہے. اللہ کا صحیح بولنے کی اور سب کو ان باتوں پر عمل کی توفیق نصیب کرنا ہے. جتنی آسمانی کتابیں نازل ہوئی ہیں، اس میں سب سے مقدس کتاب قرآن مجید ہے. قرآن مجید کی عظمت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اللہ رب العزت و جلال نے اس ماہ مبارک کا تعارف جو کرایا ہے، وہ قرآن کے نزول کے مہینے کی نسبت سے کرایا ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یعنی رمضان المبارک کا وہ مہینہ جس میں قرآن کریم نازل کیا گیا ہے، یعنی ایسا مہینہ ہے کہ جس مہینے کو قرآن کریم کے ساتھ ایک تعلق ہے، ایک نسبت ہے، اور یہی تعلق اور نسبت کی وجہ ہے کہ جتنا قرآن پوری دنیا کے اندر رمضان المبارک کے اندر پڑھا جاتا ہے اور سنا جاتا ہے، اتنا کسی اور مہینے کے اندر نہ پڑھا جاتا ہے نہ سنا جاتا ہے. اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم سال بھر قرآن کریم کو اسی طرح پڑھنے والے اور سننے والے بنے. قرآن کریم کے ساتھ عظمت اور محبت یہ ایمان کا تقاضا ہے. قرآن کریم اللہ کی کتاب ہے، کلام اللہ بھی ہے، کتاب اللہ بھی ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر اس کا نزول ہوا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کے اندر قرآن کریم کا اہتمام فرماتے تھے، جس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام قرآن کریم کا رمضان المبارک میں دور کیا. حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ وہ قرآن لے کر آتے تھے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل کرتے تھے، یعنی پہنچاتے تھے اللہ کے اس پیغام کو، ظاہر سی بات ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام بھی حافظ ہیں، اور یہ قرآن کریم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی مقدس جماعت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلے ہوئے ان کلمات کو اور اس وحی کو اور قرآن کریم کا جو پیغام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیتے تھے، وہ اس کو قبول کرتے اور قرآن کریم سے ایک قسم کی محبت ان کا ہوتا تھا، اور بے انتہا وہ قرآن کریم سے محبت کرنے والے تھے. ہم کو بھی چاہیے کہ اس ماہ مقدس کے اندر ہم قرآن کریم کا حق ادا کریں، قرآن کریم کو زیادہ سے زیادہ پڑھنے والے بنے، قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کرے. آج دنیا میں کوئی کتاب بغیر سمجھے پڑھی جانے والی ہے تو وہ صرف کتاب اللہ ہے، قرآن مجید. آدمی کوئی کتاب بھی پڑھتا ہے تو ہر کتاب کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کرتا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ اللہ کا انعام ہے کہ اللہ رب العزت و جلال نے
कुरान करीम को बगैर समझे पढ़ने पर भी नेकियां देते हैं और सवाब का जरिया और बाइस रहमत बनाते हैं। तो कुरान करीम को अगर बिना समझे पढ़े तो भी जो है वो सवाब से खाली नहीं, लेकिन समझ कर पढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। अगर नहीं आता है तो इसको सीखने की कोशिश करनी चाहिए। कुरान करीम के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत व जलाल ने फरमाया है, लक़द अनज़लना इलैकुम किताबन फीहि ज़िक्रुकुम अफला तअक़िलून। अगर कोई हमसे ये कहे कि हमारा किसी जगह से अखबार वगैरह में अगर हमारा नाम आ जाता है, तो अगर कोई हमको ये खबर दे दे कि फला जगह जो है आपका नाम आया, तो हम क्या कहते हैं? अगर हमें वो ज़बान पढ़ने नहीं आती तो हम किसी से पढ़ाते हैं कि भाई कहाँ आया है मेरा नाम और मेरा तस्किरा कहाँ आया है, ज़रा बताइए। लेकिन खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत व जलाल फरमा रही है सबसे सच्ची किताब के अंदर, लक़द अनज़लना इलैकुम, जो किताब तुम्हारे पास नाजिल की गई है, किताबन फीहि ज़िक्रुकुम, उसमें तुम्हारा जिक्र है, अफला तअक़िलून, लेकिन तुम समझते नहीं। तो हमें चाहिए कि हम उसके अंदर तलाश करें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत व जलाल ने उसके अंदर क्या बयान फरमाया, उसको समझने की कोशिश करें और समझ कर पढ़ने की कोशिश करें। अगर कोई खत किसी जगह से आ जाए और हमें उसे पढ़ना ना आता हो तो हम दूसरे से पढ़ाते हैं, लेकिन कलामुल्लाह के साथ हमारी बेरहमती का हाल ये है कि हम कलामुल्लाह को ना समझने की कोशिश करते हैं ना कोई समझाता है, तो पाबंदी के साथ उसके दर्स में शरीक होने की कोशिश करते हैं। यह अल्लाह का बहुत बड़ा फजल है। इस वक्त जितने लोग इस प्रोग्राम को सुन रहे हैं वो इस नीयत से बैठे हैं कि कुरान करीम हम सुने और उसको समझने की कोशिश करें, अल्लाह इसको कबूल फरमाए। बहरहाल कुरान करीम के साथ हमारे ताल्लुक को मजबूत करना बेहद ज़रूरी है। दो ही चीज़ें इंसान के लिए इस दुनिया और आखिरत में कामयाबी का जरिया है, जब तक ईमान वालों का ताल्लुक किताबुल्लाह से और सुन्नत रसूलुल्लाह से मजबूत नहीं होगा, उस वक्त तक उम्मत मुहम्मदिया कामयाबी और कामरानी के पतन नहीं चुन सकती। और कामयाबी और कामरानी अल्लाह रब्बुल इज्जत व जलाल ने किसी चीज़ में रखी है तो वो कुरान करीम के अंदर है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के अंदर है। हम कुरान करीम को भी समझने की कोशिश करें और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी, जो हम सब के आका और मौला है, उनसे भी हमारे ताल्लुक को मजबूत करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी हम सब का ताल्लुक मजबूत होना चाहिए। कुरान करीम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। कुरान करीम को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों तक पहुँचाया और सारे उलमा और मुज्तहिदीन को कहा, जो बड़े बड़े उलमा बने हैं वो सब के सब कुरान करीम को पढ़कर और समझ कर बने। और कुरान करीम के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत व जलाल ने ईमान वालों के लिए और मुसलमानों के लिए हिदायत रखी है और सब इंसानों के लिए हिदायत रखी है। कुरान करीम को जो समझ कर पढ़ता है तो वो हिदायत पर आ जाता है। आप लोगों ने सुना होगा सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन ने कुरान करीम को पढ़ा और उसे समझा। वो लोग जो एक ज़माने में जुहनाए मक्का कहलाते थे, कुरान करीम को पढ़ने के बाद वो इस नाम से पुकारे गए कि जिस लक़ब को दुनिया क़यामत तक हासिल नहीं करती, और वो लक़ब है सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन। सहाबा इकराम सहाबा बने कुरान करीम को पढ़कर, उसको समझकर, नबी की सुन्नत पर अमल करके। तो सहाबा सहाबा कैसे बने हैं? ऐसा मकाम उन्हें अता किया गया है कि क़यामत तक कोई इंसान इस मकाम को पा नहीं सकता, चाहे वो कितनी इबादतें और रियाजतें और मुजाहिदे करे, वो सब कुछ बन सकता है लेकिन सहाबी नहीं बन सकता। सहाबी क्यों बने? यही वजह थी कि कुरान करीम उनके दिलों पर असर किया था और उनकी आंखों ने सरकार दो आलम मोहम्मद अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दीदार किया था। ये वजह है सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन। आज हम कुरान करीम पढ़ना चाहते हैं और पढ़ना नहीं आता है और किसी से सीखना चाहते हैं तो हमें शर्म महसूस होती है। हम अगर बड़े हैं उम्र में और कोई सिखाने वाला छोटा है तो हमें हार महसूस होती है कि हम इससे कैसे सीखे। हमें ज़रा गौर करना चाहिए कि सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन का अक्सर तबका जो ईमान लाया, किस उम्र में ईमान लाया और किस उम्र में उन्होंने कुरान को पढ़ा और सीखा, मालूम होता है। अक्सर सहाबा एक उम्र के गुजर जाने के बाद जो है ईमान लाए थे, फिर उसके बाद कुरान करीम को पढ़ा और कुरान करीम को समझा, उस पर अमल किया और कुरान करीम से मोहब्बत का ऐसी मिसाल कायम की कि क़यामत तक आने वाले ऐसी मिसाल कायम की।
ये सहाबा इकराम को अल्लाह पाक ने नियामत उज़्मा अता फरमाई थी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत और कुरान करीम से शरफ और मोहब्बत ऐसा फुट फुट के भरा हुआ था सहाबा इकराम की जिंदगियों के अंदर कि इसकी कोई मिसाल दुनिया में कायम नहीं कर सकता। यही वजह है कि दुनिया की सबसे कामयाब तरीन तबका अगर कोई कहलाता है तो वो सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अलैहिम अजमईन। हुकूमत के एतबार से आप ले लें कि उनके ज्यादा सच्ची और पक्की और दयानत दाराना और ऐसी कामयाब हुकूमत दुनिया ने नहीं देखा जितनी कामयाब हुकूमत उन्होंने की। और अमाल के अंदर देखा जाए तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल के इतने दीवाने थे कि अपनी ज़िंदगी का थोड़ा थोड़ा हर हर जर्रे का वो हिसाब किया करते थे और सोचते थे कि ज़िंदगी का कोई लम्हा रब की इबादत से खाली ना हो। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला ने सहाबी रसूल ही वो एक दफ़ा सफ़र में जा रहे थे, साथ में रखते उनका गुलाम भी था, जाते हुए रास्ते में एक कब्र पर उनकी नज़र पड़ी। जैसे ही कब्र पर नज़र पड़ी तो फौरन उतरे और दो रकात नमाज पढ़ी और सफर को जारी किया। साथ में जो हादी थे उन्होंने अर्ज किया कि क्या बात है कि हजरत आप आज भी मामूल के मुताबिक ना नमाज का वक्त है ना कुछ है, अचानक उतरे और दो रकात नमाज पढ़ी, क्या माजरा है? इस पर उन्होंने फरमाया कि जब मैं यहाँ से सवार हो रहा था और गुजर रहा था तो रास्ते में जब मेरी नज़र एक कब्र पर पड़ी तो मेरे दिल के अंदर ये आवाज़ आई और मेरे ज़मीर ने मुझसे ये कहा कि शायद ये कब्र वाला अपनी ज़िंदगी के उस लम्हे पे अफसोस कर रहा होगा जिस लम्हा वो खाली था, और वो ये अफसोस कर रहा होगा कि काश कि मैं उस लम्हा रब की इबादत कर लेता। जैसे ही ये ख्याल मेरे दिल के अंदर आया तो मेरे ज़मीर ने आवाज़ दी कि ये वक्त है, तो फौरन मैंने अपनी सवारी को रोका और दो रकात नमाज पढ़ी कि कल इसके कल के दिन जब मैं कब्र के अंदर जाऊँगा तो मुझे कम से कम जरे ये शिकवा और ये अफसोस को ना रहे। मेरे हाथ ये कदर इन लोगों ने अपनी ज़िंदगी की थी। ज़िंदगी का सबसे कीमती वक्त वो है जिस वक्त को हमने कुरान करीम के पढ़ने में लगाया है, और सबसे कीमती वक्त वो है जो कुरान करीम को सीखने में लगाया है, और ज़िंदगी का सबसे कीमती वक्त वो है जो कुरान करीम को सिखाने में हमने लगाया है। कुरान करीम सिखाने वाले वो भी बहुत मोहतरम और अजमत वाले होते हैं। कुरान करीम को भी मोहब्बत की निगाह से देखा जाए और कुरान करीम के पढ़ने वालों को और उसके सुनाने वालों को और सिखाने वालों को भी अजमत की निगाह से देखा जाए। उलमा इकराम फरमाते हैं, रूला फरमाते हैं कि कुरान करीम सिखाने का कोई बदला नहीं हो सकता। इस वजह से कि अगर कोई शख्स आपको कुरान करीम की एक आयत सिखाता है और आप उसके बदले में उसको दुनिया के बादशाहों के सारे खजाने भी अगर दे देंगे तो जाहिर सी बात है कि आप उसकी जो है उसका बदला उसको नहीं दे सकते। वजह उसकी उलमा ने यह बताई है कि जिस शख्स ने तुमको कुरान करीम की एक आयत सिखाई तो उसने आपको एक ऐसी चीज सिखाई जो बाकी रहने वाली है, और आप उसको दुनिया के सारे खजाने भी दे देंगे तो जाहिर सी बात है कि वो सारे खजाने खत्म होने वाले और फना होने वाले हैं और कुरान करीम बाकी रहने वाली चीज़ें। जाहिर सी बात है, सबको समझ में आने वाली बात है कि एक बाकी रहने वाली चीज़ का बदला ख़त्म और फना होने वाली चीज़ से कैसे पूरा किया जा सकता है। इस वजह से कुरान करीम से मोहब्बत हम सबको होनी चाहिए। ऐसे ही मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी हमको मोहब्बत हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल किया जाए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद शरीफ का इस्तेमाल किया जाए। चूँकि आज जुमा का दिन भी है और इस दिन के एतबार से आप हजरात तक ये पैगाम पहुँचाया जा रहा है, आप और हम सब इस पर अमल करें। अल्लाह हम सबको कबूल फरमाए कि जो है कुरान करीम के साथ साथ दुरूद शरीफ का एहतमाम भी हम सबको करना चाहिए। कुरान दुरूद शरीफ की बहुत बड़ी अहमियत और फजीलत है। दुरूद शरीफ जो जितना पढ़ेगा उतना मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसको कुर्ब नसीब होगा। दुरूद शरीफ पढ़ने के आदाब है अदब के साथ पाक और साफ होते हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ भेजने का एहतमाम करें। हदीस में आता है कि जो शख्स असर की नमाज के बाद अपनी जगह से उठने से पहले 100 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ता है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लम तस्लीमा, अल्लाह रब्बुल इज्जत व जलाल उसके जो है गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं, और ये बहुत बड़ी अजमत की चीज़ है। इसी तरीके से दुरूद शरीफ
पढ़ने के आदाब और इहतराम के साथ साथ उलमा ने लिखा है कि दुरूद शरीफ से पहले पढ़ने की दुआ ये है कि जब कोई शख्स दुरूद शरीफ पढ़े तो उसके पढ़ने से पहले और दरमियान की ये दुआ दरमियान में ये दुआ का एहतमाम करना चाहिए कि ऐ अल्लाह इस दुरूद शरीफ के पढ़ने के नतीजे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की रहमत मेरे अंदर पैदा की दीजिए। ये दुरूद शरीफ है, दुरूद शरीफ के बारे में किताबों में लिखा हुआ है कि पहला दुरूद शरीफ जब पढ़ा जाता है और वो पढ़ा जाने वाला दुरूद शरीफ मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक्दस में जो पेश किया जाता है वो तीन तरह से पेश किया जाता है। पहला दर्जा उसका ये है कि जो शख्स बड़ी अकीदत और मोहब्बत और बड़े एहतमाम के साथ पाक और साफ हालत में दुरूद शरीफ पढ़ता है तो वो दुरूद एक तरो ताज़ा गुलाब की शक्ल में मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया जाता है। दूसरा दर्जा ये है कि जो शख्स दुरूद शरीफ को इतनी बेइल्तिफाती के साथ दुरूद शरीफ पढ़ता है और तलफ़ुज़ की सही अदायगी की फिक्र के साथ साथ कभी ध्यान देता है कभी ध्यान नहीं देता है तो जाहिर सी बात है कि उसके पढ़ने से जो है उसका जो दुरूद है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मुरझे हुए फूलों की तरह पेश किया जाता है और जब बिल्कुल बेइल्तिफाती के साथ दुरूद शरीफ पढ़ता है तो वह दुरूद कबूल तो हो जाता है लेकिन जो है मुरझे हुए फूलों की टूटी हुई पत्तियों की शक्ल में पेश किया जाता है। अल्लाह पाक हम सबको तौफीक ए अमल नसीब फरमाए और कुरान करीम से मोहब्बत और सुन्नत रसूल से मोहब्बत नसीब फरमाए। आखिर दुआ है।